बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि औरत की हालत ऐसी है कि पूरी जिंदगी तुम इसके साथ उसने सलूक करो, और कभी एक दफा कोई तकलीफ इसे तुमसे पहुंच जाए तो ये कहती है जब से तेरे अकद में आई हो ना, सुख का एक दिन नहीं मैंने देखा। ये बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, और यकीन करें इसका तजर्बा बारहा हम खुद भी कर चुके हैं। और जब तजर्बा होता है तो गुस्सा नहीं आता, बस निकलता है सदाका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप रसूलुल्लाह को याद किया करें, हुजूर की हदीस याद किया करें, नबी इस्लाम को जो तकलीफें अपनी बीवियों से पहुंची उन्हें याद किया करें, तो आपको सब्र आ जाएगा कि मैं तो शाही कोई नहीं।